आज हम बात करेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, ह्यूमन मेटाप्न्यूमोवायरस यानी HMPV। ये एक ऐसी बीमारी है जो रेस्पिरेटरी सिस्टम को अफेक्ट करती है। तो चलिए, HMPV एक कॉमन रेस्पिरेटरी वायरस है जो ज्यादातर छोटे बच्चों, 5 साल से कम उम्र के बच्चों, बड़े बुजुर्गों और जो लोग इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं उन्हें ज्यादा अफेक्ट करता है। इस वायरस के सिम्टम्स काफी सिमिलर होती हैं RSV और फ्लू के जैसे। सिम्टम्स में फीवर, खांसी, नाक बैंड होना और सांस लेने में दिक्कत शामिल है। ये कोल्ड जैसे माइल्ड सिम्टम्स से लेकर सीवियर ब्रोंकियोलाइटिस और न्यूमोनिया तक बढ़ सकता है। HMPV काफी सीजनल है और लेट विंटर से अर्ली स्प्रिंग के टाइम ज्यादा कॉमन होता है। इसका पैटर्न RSV और फ्लू के पैटर्न से मिलता जुलता है। नो स्पेसिफिक ट्रीटमेंट और वैक्सीन। HMPV के लिए अभी तक कोई स्पेसिफिक दवा या वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। इसका ट्रीटमेंट सिर्फ सिम्टम्स को मैनेज करने के लिए होता है, जैसे हाइड्रेशन देना, ऑक्सीजन सपोर्ट और रेस्ट लेना। ये वीरस बहुत कंटेजियस है और रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स, कंटैमिनेटेड सरफेसेस या इन्फेक्टेड लोगों के क्लोज कांटेक्ट के थ्रू स्प्रेड होता है। इसलिए हाइजीन और प्रिकॉशंस लेना बहुत जरूरी है। आउटरो।